दोस्तों, स्वागत है हॉन्टेड हिंदी में। तो बिना समय गवाए स्टोरी शुरू करते हैं। आज से लगभग 11 से 12 साल की बात है। उस समय हमारी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं थी। खाने पीने का इंतजाम तो इंसान जैसे तैसे कर लेता है, लेकिन किराया देना बहुत ही मुश्किल होता है। ये बात वही लोग जानते हैं जो किराए के मकान में रहते हो या रह चुके हो। रास्ते में आते जाते माँ से जब भी कोई खैर खबर पूछता तो माँ यही कहती थी कि क्या ठीक है, अब तो उनकी नौकरी भी चली गई, किराया कहाँ से देंगे, यही समझ नहीं आ रहा है। एक दिन माँ की बहुत ही पुरानी सहेली माँ को रास्ते में मिली। उन्होंने भी जब माँ से हालचाल पूछा तो उनसे भी माँ ने वही बात दोहराई। सहेली ने कहा, तुम चिंता मत करो, मेरे भाई का एक घर है जो काफ़ी सालों से बंद है। तुम अगर चाहो तो अपने परिवार के साथ वहाँ रह सकती हो और तुम्हें किराया भी नहीं देना पड़ेगा। बस साफ सफाई अच्छे से किया करना। इतना ही कह के वो आंटी वहाँ से चली गई। माँ ने ये बात घर आकर सभी को बताई तो हमारी तो खुशी का ठिकाना नहीं रहा। ज़रा सोचिए, आप किसी प्रॉब्लम में फंसे हो और एकदम से ऐसा कोई आपको मिले जो आपकी उस प्रॉब्लम को जड़ से उखाड़ फेंके। उन आंटी ने भी यही किया, हमारी प्रॉब्लम को 1 मिनट में सॉल्व कर दिया। दूसरे दिन माँ की सहेली चाबियाँ लेकर आई और कहा, तुम लोग आज ही शिफ्ट हो जाओ। फिर मैं और माँ ने उस घर की साफ़ सफाई करके आए और उसी दिन हम लोग उसी घर में शिफ्ट हो गए। सब नए घर में पहुंचकर बहुत ही खुश थे और सोच रहे थे कि अब तो आराम से रहेंगे। उस मकान में 2 फ्लोर थे। ग्राउंड फ्लोर पे 2 कमरे थे और फर्स्ट फ्लोर पे भी 2 कमरे थे। कुछ दिन बीते, एक दिन एक बूढ़ी दादी हमारे घर आई और बोली, लगता है कि आप लोग इस मकान में नए आए हो। पापा ने कहा, हाँ। फिर बूढ़ी दादी बोली, आ तो गए हो, लेकिन क्या आपको पता है कि ये घर काफ़ी सालों से बंद था? हाँ, हमें पता है। तो उसमें क्या हुआ? पापा ने कहा। तो बूढ़ी दादी ने कहा, फिर तो आपको ये भी पता होगा कि ज़्यादा दिन तक बंद रहे मकानों में भूत प्रेतों का वास होता है। पापा ने कहा, ऐसा कुछ नहीं होता। पापा ने बोला, कोई बात नहीं, जब देखेंगे महसूस करेंगे तब पता चलेगा। इतना कहकर बूढ़ी दादी वहाँ से चली गई। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि उस घर में एक बंद कमरा भी था। उस बंद कमरे को देखकर मेरा मन हमेशा यही सोचता कि इसको खोल के देखता ही हूँ। कुछ दिन बाद मकान मालिक और उसने कहा, इस कमरे को कभी मत खोलना। हमने कहा, ठीक है। कुछ दिन तो आराम हंसते खेलते बीत गए, लेकिन धीरे धीरे अजीब सी चीज़ें होने लगी। जैसे अचानक से कोई चीज़ गायब हो जाती और उसी कमरे के बाहर पड़ी मिलती। और हमारा डॉगी, जिसका नाम कमलेश था, वो रोज़ रात को अचानक उठकर बुरी तरह से रोने लगता, जिसकी वजह से सभी की नींद खराब हो जाती। कभी कभी छोटा भाई उसे रात को उठ के मारता भी था। रोज़ रोज़ क्यों रो रहा है? तू हमारी नींद क्यों खराब करता है? अब तक तो सभी बातों को घर में नॉर्मल समझ रहे थे। मैं और मेरी दादी ग्राउंड फ्लोर पर जो कमरा बंद रहता था उसके बगल वाले कमरे में सोई थी और माँ, दोनों भाई पापा फर्स्ट फ्लोर वाले कमरे में सोए थे। गांव में अक्सर रात के समय बिजली चली जाती थी और उस समय भी बिजली नहीं थी। मैंने लैंप को बंद किया और आंखों को बंद करके लेट गई। पता नहीं कब मुझे गहरी नींद आ गई और मेरी आंखें रात के करीब 1:35 बजे किसी आवाज़ के कानों में पड़ने से खुली। मैंने देखा दादी गहरी नींद में सोई है। कमरे में चारों तरफ से अंधेरा ही अंधेरा था और बाहर वाइपर को वॉशरूम की दीवार से सटा हुआ रखा था और वो ज़ोर ज़ोर से दीवार से लग रहा था। उसके दीवार में लगने से पट पट की तेज़ी से आवाज़ आ रही थी और सामने खूंटी पे टांगा हुआ शीशा भी वाइपर की तरह बार बार दीवार से लग रहा था। उन आवाज़ों को सुनकर मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे सीने में कोई बोझ की चीज़ रखी हो, और उस बोझ की वजह से मुझे ऐसा लग रहा था मानो कि अभी मुझे दिल का दौरा पड़ने वाला हो। अभी शीशा और वाइपर की आवाज़ें बंद नहीं हुई थी कि कमरे के दरवाजे पे किसी के पंजों के खुरचने की डरावनी आवाज़ें, जैसे कोई लोहे के नुकीले पंजों से दरवाजे को अभी थोड़ी देर में उखाड़ लेगा। उन पंजों की आवाज़ों को सुनकर मेरा क्या हाल हुआ होगा आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। फिर मैंने हिम्मत हार के दादी को जगाया और बाहर होने वाली आवाज़ों के बारे में बताया। दादी थोड़ी ऊंची सुनती थी तो उनको समझने में थोड़ी देर लगी। जैसे मैंने बाहर होने वाली आवाज़ों के बारे में दादी को बताया
दादी ने कहा पापा को आवाज़ लगाओ। जैसे ही दादी ने कहा मैंने वैसे ही किया। ऊपर सब गहरी नींद में सोए थे, इसलिए मेरी बहुत सारी आवाज़ लगाने के बाद मेरी आवाज़ को सबने सुनी और सब लोग नीचे की ओर दौड़ने लगे और बिजली भी आ चुकी थी और वो आवाज़ें भी बंद हो चुकी थी। पापा ने पूछा क्या हुआ। मैंने फिर गुस्से में कहा मैंने कितनी आवाज़ें लगाई, मेरी जान चली जाती तब अच्छा होता क्या आपके लिए। फिर माँ ने मेरे सर पर हाथ फेरते हुए मुझे सीने से लगा लिया और पूछने लगी क्या हुआ। फिर मैंने सारा कुछ जो मेरे साथ अभी घटा वो सब कुछ बताया। माँ और पापा ने कहा तुमने कोई डरावना सपना देखा होगा जिसे देखकर तुम बहुत ज़्यादा डर गई। ये कह के सब लोग ऊपर सोने चले गए। मैं भी अपने आप को ये समझ कर कि शायद बुरा सपना ही था और सो गई। अभी मैं पूरी तरह से सोई भी नहीं थी कि फिर से वो दरवाजे उखड़ने लगे। वही दहशत फिर से होने लगी, वही फिर से आवाज़ें होने लगी और ऊपर भी सभी लोगों को सुनाई देता होगा। और वो सब अब की बार में आवाज़ लगाने से पहले ही नीचे आ गए और कहा हम सब तो तुम्हें बुरा सपना देखा समझ रहे थे, लेकिन इस घर में कुछ तो ज़रूर है। और मुझसे कहा अब तो हमारे साथ ऊपर आके सो जाओ। और सुबह होते ही हमने उस घर को खाली कर दिया। लोग बताते कि उस घर में अब कोई नहीं रहता। रात में उस घर में अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं। तो ये थी मेरे साथ घटी घटना की सच्चाई। उस दिन के हादसे ने मुझे भूत प्रेत जैसी चीज़ों को मानने पर मजबूर कर दिया। अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर और ऐसे ही स्टोरीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।